हेलो गाइस, आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो आपकी स्पीकर की नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है। तो स्पीकर की जो नॉट वर्किंग प्रॉब्लम होती है उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं, और साथ में जो आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम है तो साउंड प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर पाएंगे, तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो फ़ोन के आइकन्स हैं आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके से शो हो रहे हैं। तो आपको स्वाइप करना है, स्वाइप करते ही और आइकन्स ओपन हो जाएंगे। फिर आपको सेटिंग्स पे जाना और क्लिक करते ही फ़ोन की सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। तो जो आपके फ़ोन की जो स्पीकर की नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है, साउंड प्रॉब्लम है, इसको सॉल्व कैसे कर पाएंगे। जैसे आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम हो रही है, जैसे आपका जो फ़ोन का साउंड है सही तरीके से काम नहीं कर रहा है, यानी साउंड वगैरह कभी आता है और कभी नहीं आ पा रहा है, तो उसको आप कैसे ठीक कर पाएंगे। सिंपली आपको जाना होगा साउंड एंड वाइब्रेशंस पे। साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाकर इसको ओपन कर लेना है। तो इसमें जो वाइब्रेट ऑप्शन होता है इसको आपको ऑलवेज पे नेवरेज पे कर देना है, नेवर वाइब्रेट, यानी जो हमारे फ़ोन की स्क्रीन है वाइब्रेट नहीं करेगी फ़ोन कॉलिंग। इस तरीके से आप साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। नहीं तो फिर आपको डू नॉट डिस्टर्ब पे जाना है। डू नॉट डिस्टर्ब आपके फ़ोन है ऑन है तो इसको ऑफ़ कर देना है। जब आप इसको ऑफ़ कर देंगे तो जो भी आपकी फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी, और जो भी आपका साउंड वगैरह शेड्यूल के हिसाब से ऑफ़ हो जाता अब ऑफ़ नहीं होगा, क्योंकि हमने डू नॉट डिस्टर्ब्स को ऑफ़ कर दिया है। तो इस तरीके से भी आप साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं वीवो फ़ोन में। और फिर भी सॉल्व नहीं हो रही है स्पीकर की प्रॉब्लम, तो सिंपली आप फ़ोन को यहाँ से पावर ऑफ कर देंगे। इसको हम फ़ोन को रीस्टार्ट कर देते हैं। हमारा फ़ोन बंद हो चुका है, शायद दोबारा ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ से हम फ़ोन को रीस्टार्ट कर देते हैं। रीस्टार्ट करते ही थोड़ी देर बाद जो हमारा फ़ोन है ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा, और जो भी आपके फ़ोन की जो स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है आपके फ़ोन में सॉल्व हो जाएगी, और स्पीकर आपके फ़ोन में सही तरीके से काम करने लगेगा। तो इस तरीके से आप स्पीकर की नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं अपने वीवो फ़ोन की। सेटिंग्स पे जाकर देख सकते हैं कि आपको थोड़ी देर इंतज़ार करना होगा। जैसे आपका फ़ोन ऑन हो जाता है हमारा फ़ोन, तो उसमें हम स्पीकर को टेस्ट कर लेंगे कि हमारा स्पीकर में वॉइस आया है कि नहीं। तो आपको थोड़ा इंतज़ार करना होगा इसके लिए। तो हमारा फ़ोन है, देखते हैं कि ऑन हो चुका है। तो आपको ओपन कर लेना इस तरीके से। देखते हैं इसमें थोड़ी लोडिंग चल रही होगी आपके फ़ोन में, और ये ओपन हो चुका है। फिर आप ये स्लाइड कर दें। स्लाइड करते जब आप फ़ोन पे क्लिक करेंगे म्यूजिक ऑप्शन पे, तो यहाँ से आप स्पीकर के वॉइस को टेस्ट कर सकते हैं इस तरीके से। तो इस तरीके से आप स्पीकर की नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, और साथ में ही साउंड प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर पाएंगे। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करें और वीडियोज़ को शेयर करें। थैंक यू।